ये एक HP का 240G5 लैपटॉप कैसे खोलेंगे और इसमें कैसे SSD इंस्टॉल करेंगे इसका वीडियो दिखाएंगे हम। देखिए इसको ऑन करते हैं, कितना स्लो ऑन होता है ये। देखिए कितना टाइम लिया, अभी तक ये ऑन नहीं हुआ। तो अभी हम इसको खोलेंगे और इसमें SSD इंस्टॉल करेंगे, ठीक है। इस मॉडल के लैपटॉप में ऊपर की तरफ कोई स्क्रू नहीं रहता है, जो भी स्क्रू रहता है पीछे की तरफ। तो पीछे की तरफ एक एक स्क्रू हम खोलेंगे। पहले हम इसको बैटरी निकाल लेते हैं। इसको हम बैटरी निकाल लिया। अभी स्क्रू हम खोलेंगे एक एक करके। एक ही स्क्रू ड्राइवर है, इससे सबका खुल जाएगा। इसके नीचे भी दो स्क्रू रहता है, इसको हम निकाल लिया। ये भी दो स्क्रू हम खोलते हैं इस पर। के नीचे भी दो, यहाँ पे भी दो स्क्रू रहता है। अभी इसको खोलने के लिए ज़्यादातर लोग ओपनर यूज़ करते हैं, पर इसको खोलने का एक तरीका रहता है। आप ऐसे हाथ से भी इसको खोल सकते हैं, बहुत ही ईजी प्रोसेस है। कुछ नहीं, यहाँ पे जस्ट हल्का सा हम प्रेस करेंगे। ये खुल जाएगा। इस लैपटॉप पे एक सादा SSD लगा हुआ, हार्ड डिस्क लगा हुआ है, सॉरी हार्ड डिस्क लगा हुआ है। 2 4 4 करके एक रैम लगा हुआ। अभी हम क्या करेंगे, इसमें यहाँ पे SSD लगा देंगे और कैडी के थ्रू यहाँ पे एक ये वाला हार्ड डिस्क यहाँ पे लगा देंगे, ठीक है। अभी हम इसको हार्ड डिस्क निकालते हैं। हार्ड डिस्क का यहाँ पे कनेक्शन है, ये कनेक्शन हम खोलते हैं। इसको हम निकाल दिया। इस लैपटॉप में कोई NVMe का पोर्ट नहीं रहता है, थोड़ा सा पुराना मॉडल है। अभी इसमें ये 256 का एक SSD हम ले लिए हैं और एक कैडी भी हम ले लिए हैं, जिस कैडी में हम हार्ड डिस्क को लगा देंगे और यहाँ पे हम SSD को लगा देंगे। नॉर्मली ये रबर का पैड रहता है, इसके थ्रू ये टाइट रहता है। इसको हम खोल लिया। ये कनेक्शन भी हम खोल लिए हैं। अभी यहाँ पे इसको जैसे था ऐसे हम यहाँ पे लगा दिए। सेम उसी प्रोसेस में हम लगा रहे हैं। यहाँ पे हम अभी इसको सेट कर देंगे। ये सेट हो गया है। अभी इसको हम यहाँ पे लगा देंगे।
ये अभी हो गया। अभी हम हार्ड डिस्क को कैडी में सेट करेंगे। बहुत ही इजी प्रोसेस है कैडी में लगाने का। यहाँ पे जस्ट इसको लगा दीजिए और कैडी के साथ 4 स्क्रू भी फ्री में रहता है, यहाँ पे है। अभी क्या है, ये वाला चीज़ हम खोलेंगे जो स्क्रू बोर्ड के थ्रू लैपटॉप में टाइट होता है, उसको हम खोलेंगे और यहाँ पे लगा देंगे। ये वाला हम ऐसे पकड़ते हैं, पूरा जैसे हैं ऐसे इसको खोलेंगे तो ऐसे ही यहाँ पे बिठा देंगे हम। पूरा जैसे था ऐसे ही खोला और ऐसे ही यहाँ पे हम बिठा दिया इसको। मेरा पूरा काम अभी रेडी है। अभी हम इसको सामने वाला खोलेंगे और यहाँ पे भी लगा देंगे इसको, ठीक है। इसको अभी हम लगा दिए हैं। अभी लैपटॉप को हम सेट कर लेंगे। मेरा पूरा काम अभी ख़त्म। अब इसको हम पैक करेंगे। बहुत ही इजी प्रोसेस है, जैसे हम खोले थे ऐसे उसको पैक करेंगे। बैटरी लगा देते हैं। अभी हम इस पर विंडोज 10 इंस्टॉल करेंगे। लैपटॉप ऑन करते हैं। HP का F9 में बूट मेनू रहता है ज़्यादातर। मैं पेन ड्राइव से बूट किया। I accept terms and condition. Next. अभी यहाँ पे रीजन सेट करेंगे हम इंडिया। कीबोर्ड सेट करेंगे इंग्लिश इंडिया। स्किप करेंगे और कोई कीबोर्ड ऐड नहीं करना है। आई डोंट हैव इंटेंडेड करेंगे। लिमिटेड सेटअप करेंगे यहाँ पे हम। फिर एक बार स्टार्ट लेगा। फिर एक बार आई डोंट हैव इंटरनेट, लिमिटेड सेटअप। यहाँ पे यूज़र का नाम आप कुछ भी दे सकते हैं। हमने एक यूज़र का नाम यहाँ पे दे दिया। नेक्स्ट, यहाँ पे कोई पासवर्ड अभी हम नहीं देंगे। अब मेरा पूरा विंडोज़ रेडी है। अभी हम इसको नेट में कनेक्ट करेंगे और ड्राइवर अपडेट करेंगे। अभी मैंने इसको शट डाउन किया। अभी देखते हैं ये ऑन होने में कितना टाइम लगता है। अभी मैंने ऑन किया इसको। आफ्टर रिप्लेस SSD।
कि 1 सेकंड भी नहीं लगा इस स्टिकर पर। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।